ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला लॉयर बर्ड संसार के सबसे सुंदर पक्षियों में से एक है। लेकिन गाइस, इसकी सबसे अच्छी खासियत या ख़ास बात यह है कि ये नकल बड़ी बखूबी से करता है। मैं आपको बता दूं कि ये दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्ते के भौंकने, कारों के हॉर्न की आवाज़ की नकल भी बड़ी बखूबी से कर लेता है। और तो और ये सीटी की आवाज़ भी बहुत अच्छी तरीके से निकाल लेता है। इस फैक्ट को जान के आपको कौन सी कहावत याद आई, ये कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस, थैंक यू।